हेलो गाइस, स्वागत आपका शिवम इलेक्ट्रॉनिक्स में। देखिए दोस्तों, इसका चार्जिंग जैक उखड़ गया था, हमने यूएसबी के ऊपर जाम कर दिया है गाइस। देखिए प्लस वाला पॉइंट हमने एक डाईपोर्ट से लेकर एक उस पे लगाया हुआ है जो कनेक्टर का प्लस वाला पॉइंट है। अब देखिए दोस्तों, चार्जिंग हो रहा है एकदम बढ़िया से। आप भी ऐसे लगा सकते हैं, ऐसे मजबूत रहेगा, उखड़ेगा नहीं। देखिए गाइस, चार्जिंग हो रहा है, फिर आपको हम ऑन करके दिखा रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, एकदम बढ़िया से बज रहा है।